अरे राजू भैया, इस तालाब को कब तक बनाओगे? मेरी सारी मछलियाँ मर जाएंगी। अरे मैडम, तालाब को बनने में 2 मिनट लगेगा, तब तक आप यहाँ बैठी रहो। अरे राजू, पुल बन गया, जल्दी से पानी को तालाब में डालो। ठीक है मैडम, मैं पानी को डाल देता हूँ। अरे राजू, तूने कैसा तालाब बनाया जो सारी पानी बाहर आ गई? तुम तो किसी काम के नहीं हो। अरे मैडम, ये देखो जो मेरे दादाजी ने 100 साल पुरानी जादुई लिक्विड मेरे बर्थडे पर गिफ्ट किए थे। आज मैं इस लिक्विड को इसके अंदर लगा देता हूँ, फिर देखना पानी एक बूंद बाहर नहीं निकलेगा। अगर यह सब करने के बाद दोबारा से पानी बाहर आती है तो मैं तुम्हें काम से निकाल दूंगी। राजू, पुल बन गया, अब पानी को डालो, देखते हैं पानी बाहर आता है या नहीं। ठीक है मैडम, मैं पानी को डाल देता हूँ, लेकिन इसे देखने से पहले। रुक जा बेटा, तेरे मम्मी पापा मर जाएंगे। अगर तूने इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो और कमेंट में लव यू मम्मी पापा नहीं लिखा तो साथ ही वाह राजू, पुल तो कितना अच्छा बन गया और मेरी सारी मछलियाँ कितनी अच्छी